हेलो दोस्तों, वेलकम टू अब्बास मोबाइल ऑफिशियल। दोस्तों मेरे पास से देखिए सैमसंग ग्रुप 1200 का सेट है और इसमें जो है वो क्या बोलते हैं कि बीप साउंड का आवाज़ आता है। यानी इसमें 3 मिनट के बाद 2 ढाई मिनट से 3 मिनट के बीच में यहाँ पर एक बीप साउंड आवाज़ देता है। यानी हमारा जो मोबाइल है वो कुछ इस तरीके से बोलता है, टू इस तरीके से हमारा जो 3-3 मिनट के बाद ये कुछ इस तरीके से बोलता रहता है और ये परेशान किए रहता है जिसके पास भी रहता है ऐसा सेट। तो गाइस आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपके पास अगर ऐसा कोई सेट है, यानी आप इस प्रॉब्लम को अगर देख रहे हैं तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। यानी जो मोबाइल बार बार बोलती है, इस आवाज़ को किस तरीके से बंद किया जाएगा। तो गाइस इसके लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ पर इस ऑप्शन पे जाना होगा, एप्लीकेशन पर। यहाँ पर देखिए इस वाले पर, यहाँ पर जाने के बाद आपको इस पे अंदर चले जाना है, ठीक है। चलिए हम इसको अंदर जाते हैं और यहाँ पर देखिए सिम का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर वोडाफ़ोन सर्विस लिखा हुआ है यहाँ पर। अब यहाँ पर आपको एक फ्लैश का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पे चले जाना है और यहाँ पर एक्टिवेशन का ऑप्शन दिखेगा, उस पे चले जाना है। यहाँ पर एक्टिवेट और डीएक्टिवेट का 2 ऑप्शन दिखेगा, आपको यहाँ पर जाना है डीएक्टिवेट पर और इसको ओके करके यहाँ पर इस तरीके से इसको ओके कर देना है। जैसे इसको ओके करेंगे उसके थोड़ी देर बाद यहाँ पर फ्लैश जो है वो ऑफ हो चुका है। तो यहाँ पर फ़ौरन यहाँ पर ऐसा मैसेज आएगा और इस मैसेज से आपका कोई भी पैसा कटने वाला नहीं है। तो अब इस तरीके से आपका जैसे ही यहाँ से ये करते हैं, आपका जो बीप साउंड है वो बंद हो जाएगा। अगर आप हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।